ये जिंदगी आज है कल नहीं भी, ये वक्त आज है कल नहीं भी, ये पल जो बीत जाएगा, ये जिंदगी जो खत्म हो जाएगा। क्यों चलूं मैं एक भीड़ बनकर, क्यों ना जी लूं मैं इसे जी भरकर। जो होने को है वो होगा ही, जो हो गया उसे था होना ही। क्यों ना जी लूं उसे जो हो रहा है, क्यों मैं पकड़ूं जो खो रहा है। क्यों चलूं मैं एक भीड़ बनकर, क्यों ना जी लूं मैं इसे जी भरकर।